अच्छा ये बताएं कि बच्चों में जो है दमा, एस्थमा का मसला बड़ा कॉमन है। क्या समझते हैं कि ये बच्चों में ये बीमारी जो है पेरेंट्स की तरफ से भी आ सकती है? सर ये अस्थमा बहुत ज़्यादा कॉमन है और ये बिल्कुल सर जेनेटिकली फैक्टर इसकी एक वजह में शामिल है। अच्छा, हम बिल्कुल मानते ठीक। नहीं, हम कहते हैं कि ये सिर्फ हमारे इस बच्चे को ही हुआ, लेकिन जब हिस्ट्री लेते हैं माँ को थी, दादे को थी, नानी को थी, तायाबू को थी, सबको फैमिली में। इसके अलावा अस्थमा क्या है, ये हमारा एक इम्यून मैकेनिज्म ट्रिगर रिस्पॉन्स है बिल्कुल कि ठीक। जो हमें एलर्जन से मिलता है। हमारी जो आबो हवा है उसमें हर वक्त हज़ारों तरह के एलर्जेंस हैं, करोड़ों मतलब ऑर्गेनिजम्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हमें आंख से नज़र नहीं आ रहे, हमारे नाक के रास्ते हमारे फेफड़ों में गए तो उन्होंने इम्यून रिस्पॉन्स को ट्रिगर किया, हमें छींकें स्टार्ट होगी, हमें खांसी स्टार्ट होगी, रात को खांसी नहीं रुकती, सांस में से सीटियों की आवाज़ें आई, बलगम रेशा बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो ये ज़्यादातर सांस की एलर्जी की अलामत हैं जो कि ज़्यादातर दमा है। अब दमा के बारे में हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा मिथ्स पाई जाती हैं जिसको जी, ज़्यादातर लोग या वालदैन मानते नहीं। ठीक है। वालदैन का अक्सर यही कहना होता है कि उनको डॉक्टर वही पसंद है जो उनके बच्चे की ये ना कहे कि ये बीमार है, बस बिल्कुल उसको ठीक। ये कहे कि जी ये इसको ये मसला हो गया, ठीक कर दिया। उनको कुछ ऐसा कहे ना कि जी आपके बच्चे की नाक की गदूदें बड़ी हैं, आपके बच्चे का गला सूजा हुआ है, तो वो कहते हैं हाँ डॉक्टर साहब ये तो बहुत ज़्यादा बीमारी होगी, इसको कैसे ठीक करेंगे। अब बिल्कुल उनको सही। यही बताया जाता है कि एलर्जिक राइनाइटिस है, हमारे जो टर्बिनेट हाइपरट्रोफी है वो हो जाती है, वो बिल्कुल ठीक भी बाद में हो जाती है। क्यों? कि हमारे रेशा रह रहा नाक में, एलर्जी है ना बच्चे को, बिल्कुल कि ठीक वो है। उसको जो कोई भी पैथोजन है, कोई एंटीजन है, वो उसको ट्रिगर करती है उसके इम्यून रिस्पॉन्स को, तो वो बच्चे में अस्थमा कॉज करती है। अब अस्थमा सर एक मर्ज़ है जो हम बड़े आम अल्फाज में और ये कहते हैं कि ये ला इलाज नहीं, बिल्कुल। लेकिन दवाई के साथ